हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल अर्नव सोम। आज मैं आपको एक ऐसा मॉस्किटो नेट दिखाने वाला हूं जो आपको प्रोटेक्ट कर सकता है मॉस्किटोज जो डेंगू मलेरिया फैलाते हैं। तो चलो गाइस, अभी दिखाता हूं आपको। तो गाइस, अब मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूं, तो देखते जाओ। ये देखिए गाइस, ये है मॉस्किटो नेट और इसके साथ ये कुछ पेपर्स है। ये तो वैसे ही है और इसमें दिखा रखा है कि कैसे ये लगाना है। और ये है मॉस्किटो नेट। मैं तो आपको खोल के दिखाता हूँ। ये देखिए गाइस, ये है, ये मैग्नेट्स है, कुछ ये पिन्स हैं जिससे बंद हो सकता है। और ये क्या बोलते हैं, पेपर है थोड़ा सा, मतलब। और ये है जो मेन नेट, आप देख सकते हो बहुत बड़ा है ये, मतलब लग सकता है जैसे कि इसके अंदर दिखा रखा है, जैसे इसके अंदर दिखा रखा है ऐसे ये लग सकता है नेट। और बाकी सारी चीज़ें हैं जिससे हम लगा सकते हैं। ये मैं आपको असेंबल करके बाद में दिखाऊंगा। तो तब के लिए बाय बाय।